दोस्तों, सभी विटामिन्स और मिनरल्स हमारे शरीर के लिए ज़रूरी होते हैं। इनकी कमी होने पर तरह तरह की बीमारियां होती हैं। इसी तरह से कैल्शियम हमारे शरीर के लिए बेहद ज़रूरी होता है, खासकर हड्डियों, मसल्स और दांतों की मजबूती के लिए। कैल्शियम की कमी हमारे शरीर में कब हो जाती है हमें पता भी नहीं चलता है। जिन लोगों को गठिया या आर्थराइटिस है, उठने बैठने या सीढ़ी चढ़ने में हड्डियों के जोड़ों से कट कट की आवाज़ आती रहती है, उनके लिए भी कैल्शियम बेहद ज़रूरी होता है, क्योंकि ऐसे लोगों में कैल्शियम की बहुत ज़्यादा कमी होती है। कैल्शियम की कमी होने पर हमारे हाथ पैर सुन्न होने लगते हैं, हमारे हाथ पैरों में झुंझुनाहट भी होने लगती है, मांसपेशियों में खिंचाव होता है और ऐंठन होती है। हमारे नाखून भी कमजोर हो जाते हैं, अपने आप ही नाखून टूटने लगते हैं। कैल्शियम की कमी से बाल भी रूखे और कमजोर हो जाते हैं, बिना वजह बाल टूटते भी रहते हैं। इसके साथ ही हमारे शरीर में थकान और सुस्ती रहती है। कोई भी काम करने से पहले हमें थकान और सुस्ती आने लगती है। ये सब लक्षण हैं हमारे शरीर में कैल्शियम की कमी के। लेकिन शरीर में कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए हमें बाहर से कोई भी सप्लीमेंट लेने की जरूरत नहीं है जो कि कैल्शियम की कमी को पूरा कर दें। हम अपने घर पर ही घरेलू नुस्खे की सहायता से, आयुर्वेदिक दवाओं की सहायता से और कुछ आसान से योग की सहायता से हड्डियों को मजबूत कर सकते हैं और अपने शरीर से कैल्शियम की कमी को भी दूर कर सकते हैं। तो चलिए ये नुस्खे जान लेते हैं। जिनको कैल्शियम की कमी है, हड्डियां कमजोर हो गई हैं, उन लोगों को दूध का सेवन अधिक से अधिक करना चाहिए, क्योंकि दूध से हमें कैल्शियम मिलता है। अगर आप दूध में सफ़ेद तिल को मिला करके पिएंगे तो ये आपके लिए और भी ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। इससे आपके शरीर में कैल्शियम की कमी और भी तेज़ी से पूरी होगी। आपको सिर्फ करना ये होगा, एक गिलास दूध में 1 चम्मच पिसे हुए तिल का पाउडर मिला करके इसे सुबह के वक्त नाश्ते में पीना है। इससे कैल्शियम की कमी बहुत ही तेजी से दूर होती है। तिल के पाउडर को मिलाने से दूध से मिलने वाला कैल्शियम डबल हो जाता है। तिल वाला दूध बेहद ही फायदेमंद होता है। 7 से 8 दिन इस नुस्खे का प्रयोग कीजिए और फर्क आप अपने शरीर में खुद ही देखेंगे। तिल के साथ दूध का प्रयोग आप रात में खाना खाने के बाद भी कर सकते हैं। दोस्तों, जीरे का प्रयोग करके भी आप अपने शरीर में कैल्शियम की कमी को दूर कर सकते हैं, अपने पेट को स्वस्थ रख सकते हैं और कब्ज को भी दूर कर सकते हैं। कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए जीरे का प्रयोग कैसे करना है, आइए जानते हैं। दोस्तों, रात के समय 1 गिलास पानी में 1 चम्मच जीरा भिगो करके रख देना है। सुबह उठ करके इस पानी को खाली पेट आप पी सकते हैं। इससे भी कैल्शियम की कमी दूर होती है। अगर आप इस तरीके से इस नुस्खे का प्रयोग नहीं करना चाहते हैं तो एक और तरीका है। 1 चम्मच भुना हुआ जीरा ले लीजिए, इसे दही में मिला करके ऊपर से साधारण नमक मिला करके इसे खा लीजिए। इससे भी कैल्शियम की कमी तेजी से दूर होती है। भीगे हुए जीरे का पानी सुबह के वक्त पीने से मोटापा भी तेजी से कम होता है। इससे पेट की बढ़ी हुई चर्बी खत्म होती है। इसके साथ ही हमारे शरीर को जीरे के पानी से कैल्शियम बहुत ज़्यादा मिलता है। इससे कैल्शियम की कमी बहुत ही तेजी से दूर होती है। जिन लोगों की हड्डियां कमज़ोर हैं, चलने फिरने पर हड्डियों से कट कट की आवाज़ आती है, या सीढ़ी चढ़ने पर या फिर उठने बैठने पर हड्डियों के जोड़ों से कट कट की आवाज़ आती है, जोड़ों से कट कट की आवाज़ आना बंद हो जाएगी। हड्डियां मजबूत होंगी, शरीर में कैल्शियम की कमी भी पूरी होगी। दोस्तों, आयुर्वेदिक दवाओं में अदरक का इस्तेमाल बहुत ही ज़्यादा किया जाता है। अदरक में बहुत सारे औषधीय गुण होते हैं। इसके साथ ही ये शरीर में कैल्शियम की कमी को भी दूर करता है। अदरक की चाय पीने से शरीर में कैल्शियम की कमी बड़ी तेजी से पूरी होती है। 1 गिलास पानी में 1 इंच अदरक का टुकड़ा डाल करके इस पानी को 5 मिनट के लिए उबाल लीजिए। फिर इस पानी को थोड़ा सा ठंडा करके पी लीजिए। इससे भी कैल्शियम की कमी बड़ी तेजी से दूर होती है। आप चाहें तो अदरक की चाय बनाते समय 1 चम्मच जीरे का पाउडर भी डाल सकते हैं। ऐसा करने से इस चाय का असर 2 गुना बढ़ जाता है। अगर आपको जीरा पसंद है तो ही आप अदरक की चाय में जीरा डालें। आप चाहें तो इसका स्वाद बढ़ाने के लिए 1 चम्मच शहद भी डाल सकते हैं। दोस्तों, अश्वगंधा का प्रयोग आयुर्वेद में कैल्शियम की कमी को दूर करने के लिए बहुत ही ज़्यादा किया जाता है। अश्वगंधा से बहुत सारी आयुर्वेदिक दवाइयाँ भी बनती हैं। अश्वगंधा में कुछ ऐसे गुण भी होते हैं जो हमारे शरीर को अंदर से मजबूत बनाते हैं, मांसपेशियों को ताकत देते हैं और हड्डियों को मजबूत बनाते हैं। जिन लोगों के जोड़ों से कटकट की आवाज आती है, हड्डियां कमजोर हैं, गठिया या फिर आर्थराइटिस है, उन लोगों को अश्वगंधा का प्रयोग जरूर करना चाहिए। अश्वगंधा मार्केट में
पाउडर और कैप्सूल के भी फॉर्म में मिलता है। लेकिन अगर आप इसका जड़ ले आकर के इसे साफ करके अपने घर पर ही इसे पीस करके इसका पाउडर बनाएंगे तो ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद रहेगा। 1 गिलास दूध में आधा चम्मच अश्वगंधा डाल करके पी लीजिए। इससे शरीर में कैल्शियम की कमी बड़ी तेजी से पूरी होती है। इस नुस्खे का प्रयोग आप सुबह के वक्त नाश्ता करने के बाद कर सकते हैं, चाहे तो आप शाम को भी इस नुस्खे का प्रयोग कर सकते हैं। अश्वगंधा हमारे शरीर को इम्यूनिटी देता है, रोगों से लड़ने की ताकत देता है, हड्डियों और मांसपेशियों को मजबूत बनाता है और हमें कई तरह के रोगों से भी बचाता है। अगर बहुत ज्यादा आपको जरूरत पड़े तभी आप अश्वगंधा का पाउडर या टैबलेट मार्केट से खरीदें, नहीं तो इसे घर पर ही बनाएं। दोस्तों, आंवले में भी बहुत ही ज्यादा एंटीऑक्सीडेंट होता है। ये कैल्शियम की कमी को भी बड़ी ही चमत्कारी तरीके से दूर करता है। आंवले के रस पीने से कैल्शियम की कमी बहुत ही तेजी से दूर होती है। आप चाहें तो आंवले को कच्चा खा सकते हैं या फिर इसका रस निकाल करके भी पी सकते हैं। कुछ लोगों को आंवले का रस पसंद नहीं होता है, उनके लिए मैं बताना चाहूँगा 1.5 गिलास पानी में 2 आंवले को काट करके डाल दीजिए। इस पानी को 5 से 10 मिनट के लिए हल्की आंच पर उबाल लीजिए। ठंडा होने के बाद इस पानी को छान लीजिए और इसमें शहद मिला करके सुबह और शाम दिन में 2 टाइम पीजिए। इससे भी कैल्शियम की कमी बड़ी तेजी से दूर होगी। आप इसका असर 2 से 3 दिन में ही अपने शरीर में देख पाएंगे। हड्डियां और मांसपेशियां तो मजबूत होंगी ही, इसके साथ ही आंवला खाने से खून भी बड़ी ही तेजी से बढ़ता है। जिन लोगों को खून की कमी है वे लोग भी आंवला खा सकते हैं। आंवला खाने से दांत भी बहुत ही मजबूत हो जाते हैं, दांतों के सभी रोग भी समाप्त होते हैं। अगर आप अपनी हड्डियों को मजबूत बनाना चाहते हैं, कैल्शियम की कमी को दूर करना चाहते हैं, तो रोजाना सुबह के वक्त सिर्फ 5 मिनट के लिए ही अपनी छाती और नाभि पर सूरज की किरण को पड़ने दीजिए। 5 से 10 मिनट सन बाथ लीजिए। इससे भी कैल्शियम की कमी बड़ी ही तेजी से दूर होती है। लेकिन ध्यान रखिएगा कि सुबह के वक्त की धूप ही कैल्शियम की कमी को दूर करती है। सुबह की धूप में विटामिन डी होता है जो कि हमारी हड्डियों को मजबूत बनाता है, हड्डियों के सभी तरीके के रोग को दूर करता है। जिन लोगों के हड्डियों से कट कट की आवाज आती है उनके लिए सुबह की धूप बहुत ही ज्यादा असरदार होती है। इसका रिजल्ट भी आप कुछ ही दिनों में अपने शरीर में बड़ी ही तेजी से देख पाएंगे। अगर आपके शरीर में कैल्शियम की कमी बहुत ही ज्यादा है, कैल्शियम की कमी से पूरे शरीर में दर्द रहता है, हड्डियों में दर्द रहता है, बाल झड़ रहे हैं, नाखून कमजोर हो गए हैं, शरीर में हमेशा थकान रहती है, तो रोजाना 1 मटर के दाने के बराबर चूना जरूर खाना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, मैं उसी चूने की बात कर रहा हूँ जिसका प्रयोग पान में भी करते हैं। पान के साथ खाने वाला चूना आपको रोजाना मटर के दाने के बराबर जरूर खाना चाहिए। इससे कैल्शियम की कमी बहुत ही चमत्कारी तरीके से दूर होती है, क्योंकि चूना खुद ही कैल्शियम होता है। चूने से कैल्शियम की कमी बहुत तेजी से दूर होती है। 1 मटर के दाने के बराबर चूना ले लीजिए, इसे खा लीजिए, ऊपर से हल्का सा गर्म पानी पी लीजिए। इससे कैल्शियम की कमी बहुत तेज दूर होती है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैंने आपको कैल्शियम की कमी को दूर करने के लिए कुछ बहुत ही आसान से नुस्खे बताए। अगर आपको ये जानकारियाँ पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। साथ ही हमारे चैनल को भी अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप ऐसे ही हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस मिस न कर पाएँ। मैं मिलता हूँ आपसे कल शाम एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।